अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों। ठीक उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों ये इन्वर्टर है 1000 वाट का, ठीक है। इसका ना मसला यार है, जब इसको 12 वोल्ट पे लगाते हैं ना तो इसकी ना ये वाली सप्लाई ऑन नहीं हो रही, ये बिल्कुल बंद है, ठीक है। एक तो मसला होता है अगर इसके फ्यूज़ ख़राब हो ना फिर भी ये ऑन नहीं होता, ठीक है। इसका बटन भी ये बिल्कुल ओके है, तो मैं आपको ऑन करवा के दिखा देता हूँ। अगर यहाँ पे आप चेक करेंगे ना 12 वोल्ट इसकी आ रहे हैं, लेकिन फिर भी सप्लाई नहीं ऑन हो रही, ठीक है। मैं आपको ये चेक करवा के दिखा देता हूँ, होगा ठीक हो गया। तो यहाँ पे आप चेक करना, ठीक है। ये देख रहे हैं 13 वोल्ट इसकी सप्लाई आ रही है, यानी कि इसके ये बिल्कुल ओके हैं। और यहाँ पे लगे होते हैं एफडी, ठीक है। ये 25 एंड 60 ये बिल्कुल ओके हैं, और इनपुट के साइड भी बिल्कुल ओके है। यहाँ पे कैपेसिटर लगे हैं, ठीक है। सोलर के ऊपर, ठीक है, लगाने की वजह से कैपेसिटर ख़राब हो जाते हैं। तो अगर ये ऑन ना हो रहा हो ना तो सबसे पहले आपने ये जो बटन है ना इसका ऑन ऑफ, ठीक है, इसके ऊपर आपने वोल्टेज चेक करने होते हैं, ठीक है। जब इसके ऊपर वोल्ट नहीं आएंगे ना तो ये ऑन नहीं होता। मैं आपको चेक करा के दिखा देता हूँ, ठीक है। इसके ये बटन के कनेक्शन है, ठीक है। यहाँ पे चेक करें बिल्कुल 0 वोल्ट है, यहाँ पे चेक करना है, ठीक हो गया। और इसके वोल्टेज आपने एक ग्राउंड यहाँ पे रखना है, और यहाँ पे आपको मैक्सिमम 12 वोल्ट आते हैं इसके, ठीक है। बिल्कुल नहीं आ रहे तो मैं आपको तरीका बताता हूँ आपने इसको किस तरीके से फॉल्ट को ट्रेस करना है, ठीक है। ये इसकी प्लस आ रही है, ठीक है, फ्यूज़ है, ये इसकी प्लस आ रही है यहाँ से, और बटन की साइड पे आपने इसको स्विचिंग देनी होती है। यहाँ पे आपने चेक करना है इसको, ठीक है। ये चेक करें, ऑन हो गया। अभी मैंने इसको हटा दिया है यहाँ, ठीक है। तो इसके ना यहाँ से एक करंट होता है, ये ख़राब हो जाता है, तो ये भी चेक करें, ठीक है, हो गया। तो बटन अभी मैं इसको फ़िलहाल ऑफ़ करता हूँ, ये चेक करना, ठीक है। ये ऑन नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि ये बटन यहाँ से आता है ना, और फिर यहाँ से ये चेक करें, ठीक हो गया। तो ये वाला प्रिंट मैंने वैसे ऊपर की साइड पे इसको लगाया था, फिर भी काम नहीं कर रहा था, तो मैंने कहा आप दोस्तों से मैं वीडियो शेयर कर दूं। बाद तो ऐसा मसला आ जाता है, ये बिल्कुल ऑन नहीं होता, तो मैं इसको लगा के फिर इसको चेक करता हूँ, ठीक हो गया। तो जब तक यहाँ पे वोल्टेज नहीं आती ये ऑन नहीं होता, ठीक है। आपने ग्राउंड ऐसे रखना है, यहाँ पे टैग चेक करेंगे 12 वोल्ट आते हैं यहाँ पे, ठीक हो गया। और यहाँ से इसके 12 वोल्ट नहीं आ रहे तो आपने एक तार लेनी है छोटी सी, तो उसको आपने लगा देना है। तो इस तरीके से मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ, ठीक हो गया। और यहाँ से आप इसको ऐसे लगा देना है, ठीक है, ये लगा दिया। तो अभी इसको ऑन ऑफ करते हैं, ये देखें, ठीक है, ऑन हो गया। अभी इस बटन को ऑफ करते हैं, ठीक है, ये देखें। तो अभी इसकी आउटपुट भी चेक कर लेते हैं कितना आ रही है, ठीक है। 233 वोल्ट इसके आउटपुट भी आ चुके हैं। और इनपुट पे चेक करेंगे डीसी कैपेसिटर पे 300 वोल्ट। तो ये बिल्कुल मुकम्मल हो चुका है। वीडियो अच्छी लगे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो मैं मिलता हूँ इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।